हाय दोस्तों, हाउ आर यू? आप सब कैसे हैं? भाई मैं तुम्हारा दोस्त, तुम्हारा छोटा भाई एक और नई वीडियो के साथ आ चुका हूँ। और इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फास्टनर लगाने का क्या तरीका होता है, फैन फास्टनर। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। ठीक है भाई, थैंक यू। हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ फास्टनर लगाने का आसान तरीका और किस तरीके से फास्टनर लगाया जाता है। जैसे कि हम सब जानते हैं फैन फास्टनर होता है, स्पेशल फैन के लिए बना होता है। जहाँ हमारे फैन बॉक्स नहीं होते ना, अबे तो मुझे तो दिखा। फास्टनर ठोकने से पहले इसको चेक कर लें सही तरीके से, नहीं तो फास्टनर बेकार हो जाएगा। जैसे कि ये फास्टनर है, ये इस टाइम खुला हुआ है। जैसे अंदर जाने के बाद हम टाइट करते हैं तब खुल जाता है, तो इसलिए अभी से ठोकेंगे तो जाएगा ही नहीं अंदर। इसलिए पहले इसको चेक करें। ऐसा इस कंडीशन में तो नहीं है फास्टनर। अगर इस कंडीशन में है तो उसको ऐसे ठीक करें। लूज़ करने के बाद उसको नीचे सरकाएं, नीचे खींच, उसको पकड़ खींच, इस तरीके से पकड़ खींच, यहाँ से जोर से। हाँ, अब ये फास्टनर ठीक हो गया। तो इसके पीछे सपोर्ट लगाना ज़रूरी है। ये नट जो है पीछे, इसको या तो इससे मिला देंगे या इसको फास्टनर को नीचे कर देंगे। जब इस पर हम नीचे से चोट मारेंगे तो वो चोट हमारी सीधी यहाँ लगेगी। अगर ये लूज़ होगा तो हमारी ये जो ऊपर गुल्ली है ना इसकी, ये बाहर निकल जाएगी और फास्टनर हमारा फ्री हो जाएगा। इसलिए इन चीज़ों का ध्यान रखें। इसको इस तरीके से करके सपोर्ट दे के तब ठोकेंगे। ठोको। ये 12 mm का फास्टनर है और इसके लिए बिट चलती है हमारी 18 mm की। इसके साइड से ही होल मारें नाप के। थोड़ा टाइट जाता है, जितना टाइट जाएगा उतना ही अच्छा ठोकेगा फास्टनर। ये फास्टनर ठोक चुका है। अब इसको और टाइट कर देंगे। जितना टाइट हो जाएगा उतना ही बेहतर रहेगा। अभी रेडी हो चुका है। इस पर कोई लटक भी जाएगा तब भी नहीं गिरेगा। ये लटक के दिखा इस पर। ओके।